तो फाइनल दोस्तों मैं अपनी कैंपिंग लोकेशन पे पहुंच चुका हूं और आप ये पीछे भैंस देख रहे होंगे तो ये गांव वालों की है जो कि यहाँ पे चराने के लिए भेज रखे हैं। तो थोड़ी देर में ये घर चले जाएंगे। तो आपको बैकग्राउंड साउंड आ रहा होगा तो उसको इग्नोर करना। तो हल्की फुल्की बारिश हो रही है और मैं बड़ी मुश्किल से अपनी लोकेशन पे पहुंचा हूं। रास्ते में तो मुझे बारिश का सामना करना पड़ा और किसी ने करके मैं आप लोगों के लिए लोकेशन पे आ चुका हूं। और आज की लोकेशन एकदम बेहतरीन लोकेशन है जो कि मैं अभी 4:30 बजे लोकेशन पे पहुंचा हूं। तो फटाफट मैं अपना टेंट सेट करता हूं यहाँ पर और तो चलो आपको मिलता हूं टेंट सेट करते हुए। दोस्तों ये भैंस मेरे पास आ चुकी है तो चलो फटाफट टेंट पिच करता हूँ। तो चलो दोस्तों अपना रेन कवर भी लगा लेते हैं। तो फाइनल दोस्तों टेंट पिच हो चुका है और अब फटाफट सामान को अंदर रखते हैं। तो चलो ओ भाई साहब। तो दोस्तों सामने का नज़ारा एकदम ज़बरदस्त लग रहा है और सामने से कोहरा हल्का जा रहा है। तो आपको मैं एक बार सामने का व्यू चेक कराता हूँ कि सामने का व्यू कैसा है। दोस्तों ये सामने आपको गांव दिख रहे हैं तो मैं आपको एक बार डिटेल में बता लेता हूँ। जो कि ये सामने दिख रहा है ये हमारा स्कूल है। ये
और ये है सरपोली गांव और यहाँ है हमारा चटोली गांव और कुछ हिस्सा हमारे गांव का यहाँ भी है जो कि लोगों की छानी भी है, घर भी है। और ये देख सकते हो कोहरा जा रहा है अभी भाई साहब। तो दोस्तों मेरे पूरे कपड़े गीले हो चुके हैं तो थोड़ा अजीब सा भी लग रहा है। और यहाँ से सामने का व्यू एकदम ज़बरदस्त दिख रहा है जो कि मैंने आपको अभी दिखा लिया था। तो सबसे पहले अपना सामान को सेट कर लेते हैं। तो चलो हल्का फुल्का बैग भी गीला हो चुका है और एक एक करके सामान निकालते हैं। और दोस्तों मुझे कहीं पानी नहीं मिला तो मैंने रास्ते में एक छोटी सी इस बोतल में पानी भर लिया था जो कि है तेल की बोतल। और यहाँ से भी निकाल लेते हैं। ओ भाई साहब, तो दोस्तों यहाँ से सामने का व्यू एकदम ज़बरदस्त आ रहा है और पूरे यहाँ पर कोहरा लग चुका है भाई साहब। ज़बरदस्त एकदम स्लो में जा रहा है ये कोहरा। तो ऐसे मौसम में चाय पीने का मज़ा कुछ और ही है। तो मैं अपने लिए चाय बनाता हूँ और उसके साथ खाऊंगा पॉपकॉर्न और बिस्किट। तो चलो चाय बना लेते हैं बाहर पर। तो चलो स्टॉक निकाल लेते हैं। और मौसम भी एकदम भाई साहब क्या ज़बरदस्त है। तो दोस्तों जैसे मैं चाय बना रहा था अचानक पूरे कोहरे से मैं ढक चुका हूँ भाई साहब। नज़ारा देखो पहले, ये देखो दोस्तों, आप देख सकते हो आगे पीछे पूरा कोहरा लग चुका है और ठंड भी हो रही है। तो इसको पहन लेता हूँ, कैसा लगता है ये, थोड़ा ठंड से बचा लेगा। हाँ ये थोड़ा ठीक है। तो अब फटाफट पहले चाय बनाता हूँ। तो चलो तो चलो और भाई साहब अभी आपने आवाज़ सुनी होगी। तो दोस्तों चलो चाय पत्ती डाल लेता हूँ जो कि मेरी चाय पत्ती में आप देख सकते हो चाय पत्ती, लौंग, काली मिर्च और ये है इलायची। तो डालता हूँ
अब ब्लैक टी बनाऊंगा भाई साहब। और अब डालता हूँ चीनी। देखते हैं कब तक चाय बनती है। तो फाइनल दोस्तों मेरी चाय रेडी है और इसको करते हैं साइड। और अब फटाफट पहले पॉपकॉर्न बना लेते हैं। तो चलो और ये देख सकते हो पॉपकॉर्न। तो इसको भी फटाफट निकालते हैं भाई साहब। तो दोस्तों पॉपकॉर्न भी रेडी है। तो फटाफट अब चाय भी डाल लेते हैं इस पे। गरम है ये तो दोस्तों ये देखो हमारे पॉपकॉर्न। और बिस्किट भी निकाल लेते हैं भाई साहब। और पॉपकॉर्न भी कुछ कुछ जल चुके हैं। तो दोस्तों चलो एंजॉय करते हैं चाय और बिस्किट और पॉपकॉर्न को। तो चलो भाई साहब ऊपर बिजली कड़क रही है। मज़ा आ गया आज तो दोस्तों फटाफट पहले अपने चाय को एंजॉय करते हैं। आपको मिलते हैं उसके बाद। तो फाइनल दोस्तों मेरी चाय और पॉपकॉर्न फिनिश हो चुके हैं और हल्की बारिश हो रही है तो कुछ खाने के लिए बना लेते हैं। तो बाहर पे कैसे बनाएं वो समझ नहीं आ रहा है। ऐसे हमारे साथ छाता भी है पर छाता से पूरा ढक जाएगा। तो चलो टेंट को क्लोज करते हैं और टेंट के अंदर अपनी कुकिंग करते हैं। तो चलो
दोस्तों टेंट क्लोज हो चुका है और हल्की बारिश हो रही है बाहर। तो दोस्तों बाहर हो रही है बारिश और मैं फटाफट कुछ खाने के लिए बना लेता हूँ। तो चलो पहले अपनी कटिंग करते हैं। और आज हम खाने में बना रहे हैं कोरियन नूडल, जो कि मेरे पापा जी लाए हैं बाहर से। तो चलो आज बनाते हैं। तो चलो दोस्तों कटिंग कर लेते हैं। तो चलो एकदम चॉप करना है कटिंग। तो फाइनल दोस्तों हमारी कटिंग हो चुकी है और अब फटाफट बनाते हैं। और बाहर हो रही है बारिश, तो आपको एक बार बाहर दिखाता हूँ। भाई साहब रात पड़ चुकी है, ऐसा लग रहा है कि रात पड़ने ही वाली है। तो अब फटाफट अपना खाना बना देता हूँ।
तो चलो टेंट को क्लोज करते हैं। ओ भाई साहब, तो दोस्तों कटिंग भी हो चुकी है और बाहर हो रही है जोरदार बारिश। और अब फटाफट मैं खाने के लिए बना लेता हूँ, टाइम भी काफ़ी हो गया है। तो चलो तेल डाल लेते हैं। तो दोस्तों तेल भी गर्म हो चुका है, अब फटाफट डालते हैं। तो दोस्तों नमक मिर्च भी डाल लेते हैं। सबसे पहले डालेंगे हम नमक, और अब डालेंगे थोड़ा मिर्च, और हल्दी डालेंगे थोड़ा, और मिला लेते हैं इसको। तो दोस्तों आप अपनी कोरियन नूडल के मसाले भी डालेंगे इसमें, तो इसको खोलना पड़ेगा पहले। एक और दो मसाला देते हैं, अब फटाफट इसमें डालते हैं। तो दोस्तों चलो डालते हैं। ओ भाई साहब, थोड़ा पानी डालते हैं इसमें। अभी सभी मसाले मिल जाएंगे। तो दोस्तों चलो अपनी कोरियन नूडल डालते हैं। और पानी, और मिलाते हैं इसको अच्छी तरह से। थोड़ा पानी और डाल लेते हैं। और देखते हैं कब तक ये रेडी होता है। तो चलो इसको रहने देते हैं ऐसे। अपनी नूडल भी हमने रख लिए है।
और बाहर हो रही है बारिश, और कैसे मैं इस बारिश में घर कैसे जाऊं अभी तक समझ नहीं आ रहा है। तो फटाफट बनाता हूं और एंजॉय करता हूं उसके बाद। बारिश लगी जा रही है तो क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी नूडल रेडी है और अब फटाफट इसको निकालते हैं। तो चलो, तो फाइनल दोस्तों नूडल मैंने डाल लिए और अब टेस्ट करके बताते हैं कि कैसी हो रही है। तो चलो फटाफट टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों नूडल एकदम अच्छी हो रही है और नमक मिर्च भी ठीक ठाक है। तो खाते हैं फटाफट, मज़ा आ रहा है और बाहर हो रही है बारिश। तो दोस्तों फटाफट खाते हैं अब। भाई साहब एकदम ज़बरदस्त। आज तो मज़ा ही आ गया। तो फाइनल दोस्तों मैगी वगैरह फिनिश हो चुकी है। अब फटाफट निकलते हैं घर के लिए। बारिश बहुत ज़्यादा आ चुकी है और टाइम 7 बज गए हैं। तो फटाफट निकलते हैं। चप्पल अंदर ही पहनी पड़ेगी, बाहर देख सकते हो बारिश हो रही ज़बरदस्त। और प्रॉब्लम है टेंट बिठवाने में, तो टेंट को कैसे फोल्ड करें वो समझ नहीं आ रहा है। तो चलो तो दोस्तों बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है। कील तो मैंने निकाल ली है। तो फाइनल दोस्तों टेंट पैक भी हो चुका है और अब फटाफट निकलते हैं घर के लिए। और मेरे आगे पीछे पूरा कोहरा लग चुका है, तो ऐसे में घर जाने के लिए रास्ता मुझे ढूंढना पड़ेगा, जो कि पूरा कोहरा लगा है तो रास्ते ऐसे में मिलना नामुमकिन है। तो अब फटाफट निकलते हैं घर के लिए। तो आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आए, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल में प्रेस करें कि आने वाली कैंपिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो अब फटाफट निकलते हैं घर के लिए। और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर लेना कि आपको रेन कैंपिंग चाहिए या ग्रुप कैंपिंग। तो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो चलते हैं, चलो।